फोल्ड फोन के क्रैक का लेयर कैसे निकालते हैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। इस वीडियो में लेयर पंच कैसे करना है वो बताऊंगा। लेयर चेंज करने के लिए डिस्प्ले को फ्रेम आउट करके दूसरे फ्रेम में लगा के पंच करूंगा, क्योंकि इसका इंचेस 75% तक ही ओपन हो रहा है। ऐसे कंडीशन में पंच नहीं होगा। विदाउट फ्रेम भी पंच कर सकते हैं, लेकिन मैंने कभी किया नहीं है, तो फिलहाल अभी इसको दूसरे फ्रेम में फिट करके पंच करेंगे। पंच प्रॉपर करने के लिए मोल्ड प्रॉपर होना चाहिए। कमेंट में पार्ट 2 लिख देना। बेस्ट मोल्ड कौन सा लेना चाहिए रिकमेंड कर दूंगा कंपेयर के साथ। जैसे कि ये वीडियो में देख ही सकते हो, लेयर प्रॉपर पंच हुआ है। ऐसे लग ही नहीं रहा है कि ये डिस्प्ले यूज है, और डिस्प्ले पहले जैसा ही स्मूथ वर्क कर रहा है। कोई फर्क नहीं है। आप अपने फोल्ड फ्लिप यूजर फ्रेंड या रिलेटिव के साथ ये वीडियो जरूर शेयर कर देना, उनके बहुत काम आ सकता है। क्योंकि मैं